It happened just I was having my dinner and पूरा ट्रक पलटी हो गया है। बहुत ज़ोर से आवाज़ आई। हमने सोचा कि कोई बम फट गया क्या, जम्मू के इलाके में आ गए हैं, बट ट्रक पलटी खा गई। आसपास जो गाड़ी चल रही थी वो बोल रहा है कि बहुत तेज़ चल रहा था बंदा। आवाज़ बड़ी अजीब आई थी। हाँ पहले बोल दिया। अजीब आई, हम ऊपर थे ना, तो ये तेज ही था, काफी तेज था ये। हाँ ड्राइवर सेफ है? दोनों सेफ है ना? ऊपर से चढ़ जाओ, ऊपर वाली बारी खोल लो। ऊपर से चढ़ जाओ। हाथ, हाँ हाथ दो उनको। बंदा निकल गया बंदा? हाँ हाँ दोनों सेफ है। ये डीजल निकल रहा है भैया इधर से। इसने हमारी तरफ और काट दी गाड़ी। हाँ जी, डीजल निकल रहा है इधर से। अरे गाड़ी नहीं थी कोई बराबर में, शुगर मान लो। दिक्कत नहीं है ना कोई? डीजल लीक हो रहा है, इसका तेल लीक हो रहा है। हाँ ऑयल है, ऑयल है। मतलब ऐसी क्या तेजी यार, दूसरे को भी मारेगा। दिख नहीं रहा तेज क्या थी यार। पलट गया तेजी मेरी। एवे पलट गया। एवे पलट गया कहना है। वो टायर देख ले इसके, टायर किस तरह हो रहे हैं, हाथ लगा के देख। स्पीड में, बहुत ज्यादा स्पीड में था। बड़ा तेज था क्या? अरे बहुत तेज था, ये घूम पे कटी नहीं इससे। चलो बच गया। तो मोड़ पे कटी नहीं गाड़ी।